चैनल को करें सब्सक्राइब और बेल आइकन को करें क्लिक, जिससे मेरी वीडियोस आपको मिलती रहे। व्हाट्सअप गाइस, दिस इज नीरज फ्रॉम नी साइंटिस्ट। तो दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाला हूँ 10 ऐसी इन्वेंशंस की जिसने दुनिया को चेंज कर दिया। तो दोस्तों ये वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो इसे लास्ट तक देखते रहें। तो दोस्तों यहाँ पे जो 10th नंबर पे इन्वेंशन आती है वो एक प्लो है। प्लो एक फार्मिंग टूल है जो आजकल आप मशीन्स इंडस्ट्री में वर्क होती हैं, वो जो बनी होती हैं वो इसी आइडिया पे बेस्ड हैं। तो प्लो को जिसने बनाया था उसका इन्वेंटर जो है वो अननोन है, मगर इस इन्वेंशन ने दुनिया को चेंज कर दिया। और दोस्तों इसके अलावा जो 9th नंबर पे आपकी इन्वेंशन आती है वो व्हील की इन्वेंशन है। अब व्हील जो बना था वो 3100 BC में बना था। अब इसकी जो इन्वेंशन का जो इन्वेंटर है वो भी अननोन है, मगर यहाँ पे काफ़ी कन्फ्लिक्ट्स हैं कि व्हील किसने बनाया था। यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन में जो आपको मोहनजोदड़ो है उसमें भी इसको व्हील को देखा गया था। तो इसका जो इन्वेंटर है वो कंफर्म नहीं कि कौन है। तो दोस्तों जो हमें फर्स्ट व्हील देखने को मिला था वो पत्थर की सूरत में था। तो इसके अलावा आहिस्ता आहिस्ता इन्वेंशंस होती गई, एडवांस टेक्नोलॉजी होती गई, तो आपके पास जो आज व्हील देखने को मिल रहा है वो इसी आइडिया पे बेस्ड था। तो इसने सारी दुनिया को चेंज कर दिया। आपकी जो ट्रांसपोर्टेशन या आप एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं तो सिर्फ और सिर्फ व्हील की वजह से। तो दोस्तों 8th नंबर पे आपको मिलती है प्रिंटिंग प्रेस। अब प्रिंटिंग प्रेस चाइनीज़ लोगों ने इनको बनाया था। तो जो पहली प्रिंटिंग प्रेस थी वो इतनी क्लियर और लेंदी थी, मतलब उसका प्रोसेस काफ़ी बड़ा लेंदी था। तो इसकी वजह से जॉन नाम के शख्स ने इसको मॉडिफाई किया था। तो आजकल जो आपकी दुनिया की बेस्ट इन्वेंशंस हैं उसमें इनको काउंट किया जाता है। तो आजकल आपकी जो एजुकेशन को स्प्रेड किया गया था, या आपकी डेली न्यूज़पेपर आप रीड करते हैं, उसके अलावा आपके पास जो बुक्स मिलते हैं वो इसकी वजह से ही पॉसिबल हो पाए। तो इसने लोगों का लाइफ स्टाइल चेंज कर दिया। तो इसके अलावा 7th नंबर पे जो आपके पास इन्वेंशन आती है वो रेफ्रिजरेटर है। तो सबसे पहले जो रेफ्रिजरेटर बनाया गया था वो 200 ईयर्स अगो बैक बनाया गया था। तो काफ़ी साइंटिस्ट ने मिलकर इसको बनाया था। एक साइंटिस्ट के माइंड में ये आइडिया आया था कि क्यों ना एक ऐसी चीज़ बनाई जाए जिसमें आपकी फ्रेश वेजिटेबल और फ्रूट्स जो है वो काफ़ी अरसे तक स्टोर किए जाएँ, वरना वो वेस्टेज हो जाते हैं। तो इसकी वजह से इसको बनाया गया था। आपके जो फेमस साइंटिस्ट एल्बर्ट आइंस्टाइन ने भी अपनी नॉलेज शेयर की थी इसको बनाने में। तो आज आप जो रेफ्रिजरेटर यूज़ कर पा रहे हैं तो उन साइंटिस्ट की वजह से यूज़ कर पा रहे हैं, और इस इन्वेंशन ने वर्ल्ड को चेंज कर दिया था। और दोस्तों इसके अलावा आपके पास जो 6th नंबर पे इन्वेंशन आती है वो टेलीफोन की इन्वेंशन है। सैमुअल मोर्स के नाम के शख्स ने इसको इन्वेंट किया था। पहले इसको जो बनाया गया था वो एक टेक्स्ट होती थी उसको कोड में कन्वर्ट करके सेंड किया जाता था। बाद में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स का यूज़ करके सिग्नल को ट्रांसमिट किया गया। तो आजकल जो आप स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं तो उसी आइडिया पे बेस्ड है। डायरेक्ट आपको स्मार्टफोन देखने को नहीं मिली, बल्कि इसकी मॉडिफिकेशन होती गई और आपके पास एक अच्छा फ़ोन देखने को मिला। तो दोस्तों आपके पास जो 5th नंबर पे इन्वेंशन देखने को मिल रही है वो है स्टीम इंजन। अब स्टीम इंजन थॉमस नाम के शख्स ने 1712 में इसको इन्वेंट किया था। बाद में जेम्स वाट ने इसको मॉडिफाई किया था एक कंडेंसर लगा के, ताकि वो एक पावरफुल मशीन बन जाए, इंजन बन जाए। तो अभी आजकल आपकी स्टीम इंजन यूज़ नहीं होती क्योंकि उसमें बहुत सारी पॉल्यूशन होती थी, मगर आज जो आप इंजन देखने को आपको मिल रही है वो इसी आइडिया पे बेस्ड है। तो इसने लोगों का काफ़ी सारा मतलब काम आसान कर दिया। आप ट्रांसपोर्टेशन एक जगह से दूसरी जगह काफ़ी आसानी और फास्ट तरीके से जा सकते थे। तो दोस्तों स्टीम इंजन के बाद 1885 में कार्ल बेंज के नाम के शख्स ने एक ऑटोमोबाइल बनाई थी, ऑटोमोबाइल की इन्वेंशन की थी। तो दोस्तों जिसने काफ़ी सारे लोगों को इम्प्रेस किया था। तो बाद में हेनरी फोर्ड ने उससे ही मतलब मॉडिफाई करके उस कार को एक बेटर लुक दिया था और एक काफ़ी फास्ट चलने वाली कार बनाई थी। तो वो काफ़ी लोगों को पसंद आई और लोगों ने एक पर्सनल व्हीकल रखना शुरू कर दी थी, जो कि दुनिया को काफ़ी उसने चेंज कर दिया था। तो दोस्तों जो 3rd नंबर पर आपके पास इन्वेंशन आती है वो बल्ब की इन्वेंशन है। थॉमस एडिसन जो कि फेमस साइंटिस्ट हैं, जिनके लिए कहा जाता है कि उन्होंने 1000 टाइम इससे ट्राई किया था बनाने में। तो उसे पूछा गया था कि आप डिमोटिवेट नहीं होते, तो उन्होंने कहा था कि मुझे 1000 आइडियाज़ मिले हैं इसको बनाने के लिए, मैं फेल नहीं हुआ 1000 टाइम, बल्कि मुझे आइडिया मिले हैं इतने। तो उसके बाद उन्होंने एक बल्ब की इन्वेंशन की थी, और आजकल जो आपको सारी लाइट्स मिल रही हैं वो इसी आइडिया पे बेस्ड हैं। तो इसने दुनिया को काफ़ी इम्पैक्ट डाला था इस इन्वेंशन ने। तो दोस्तों जो आपको 2nd इन्वेंशन देखने को मिल रही है वो कंप्यूटर की इन्वेंशन है। तो कंप्यूटर को जो 18th सेंचुरी में था वो एक मैकेनिकल डिवाइस था, और इसके अलावा आप कंप्यूटर यूज़ करते हैं वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। मतलब 20th सेंचुरी में इसको इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाया गया था, और 21st सेंचुरी में तो आपको वहाँ पे आपको स्मार्टफोन देखने को मिल रही है, लैपटॉप देखने को मिल रहा है। मतलब काफ़ी कुछ आपका एडवांस हो गया है कंप्यूटर की फील्ड में। तो इसने लोगों का मतलब काफ़ी लाइफ ईजियर कर दी थी।
तो दोस्तों इसके अलावा जो आपके पास फर्स्ट नंबर पर इन्वेंशन आती है वो इंटरनेट की इन्वेंशन है। ये डिजर्व भी करती है फर्स्ट नंबर आने पर, क्योंकि इसने लाइफ स्टाइल लोगों का चेंज कर दिया। बल्कि इसको जो आपके फर्स्ट इंटरनेट देखने को मिली थी वो 1960 में इसको बनाया गया था। अब इंटरनेट किसी एक शख्स ने नहीं बनाया था, बल्कि एक कम्युनिटी बैठी थी, मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन थी जिसने मतलब एक ऐसा आइडिया निकाला कि ऐसी चीज़ को बनाया जाए। अब इंटरनेट कैसे वर्क करती है कि आपके जो ग्लोबली कंप्यूटर्स, मतलब एक देखा जाए कि एक आप लोकल नेटवर्क बनाते हैं, ये ग्लोबल नेटवर्क है। एक कंप्यूटर्स आपस में एक जुड़े हुए हैं। यहाँ पे जैसे कि आपके पास गूगल के पास डेटा सेंटर्स है, अगर आपको नहीं पता तो मेरी वीडियो बनी हुई है, उस पर यहाँ पे क्लिक करके वो वीडियो देख लें। तो डेटा सेंटर्स में आपके जो है वो सारी डेटा सेव होती है, और आप कुछ भी वहाँ सर्च करते हैं तो वहाँ से वो रन होके आपके पास आता है। तो दोस्तों इंटरनेट ने काफ़ी मतलब दुनिया को चेंज कर दिया। तो यही 10 इन्वेंशंस। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो नीचे लाइक करिएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए यहाँ लोगो मैंने इंसर्ट कर दिया, उसे क्लिक कर दें। अगर आपको पिछली वाली वीडियो देखनी है तो यहाँ पे क्लिक करें। अगर आपको रैंडम वीडियो देखनी है तो यहाँ पे क्लिक करें। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में।